another subject, EBS. What is the full form of EBS? Environmental Studies. Students, we have completed till chapter number 5. The food we eat. What is the need of the food? Daily. We means we have to eat and we have to drink plenty of water and all types of fruits and the vegetables. Here, in this chapter, the chapter number 6, the clothes we wear. The clothes we wear. Why we are wearing clothes? What is the need of the clothes? And three main seasons. In different seasons, we are wearing different clothes. Special occasions, we are wearing new clothes. So, this chapter mein hum ye saari cheeze sikhenge. The clothes we wear. See, in India, we are having three main seasons. Which? Summer, winter and monsoon. Summer mein sabse zyada kya hoti hai? The climate is very hot. Winter, the climate is very cold. And monsoon season, not so hot, not so cold. Sometimes climate bahut hot hota, but jab barish hoti hai, the climate is cool. So in different season, we are wearing different types of clothes. Students, in summer season, we are wearing cotton clothes. In winter season, we are wearing woolen clothes. In monsoon season, we keep ourselves dry. Hum geele na ho jaye, rain gati hai. To hum agar bahar jaate hai, to hum geele ho jaate hai. So what we are using? Raincoats, umbrellas and humare feet mein, hum pairo mein kya pehnte hai? Gumboots, plastic sandals also we are wearing. Students, look at this picture. This is a picture of different types of clothes. In your book, you are also having these pictures. See, girls are wearing different types of dress and boys are wearing different types of dress. Girls are wearing frock, shorts, even girls are wearing t-shirts also. Sometimes your mama is wearing sari, sometimes synthetic sari, sometimes cotton saris. Clothes bhi different materials mein se bante hain. Ye clothes hame plants hain, animals mein se bante hain. Okay? Jaise ki summer clothes, cotton clothes. Okay? Summer season, sorry. Main aap kaun se clothes pehante ho? Cotton clothes. Ye cotton kahan se milta hai? Look at this picture. Kya hai ye? Ye cotton ka plant hai. Kya hai ye? Cotton ka plant. And cotton field plants में से आपको कौन से कपड़े मिलते हैं? Cotton clothes. इस cotton में से process होती है और इसमें से clothes बनते हैं. And we are wearing cotton clothes. T-shirt, shorts, white color, kurta pajama. Girls are wearing salwar kameez, sometimes frocks. Okay? So even dadi, mama is also wearing cotton sarees in summer season. So, cotton clothes absorb sweating. जो पसीना होता है हमें. The climate is very hot in summer season. So, हमें सबसे ज़्यादा क्या होता है? पसीना. Even outside the home and even in the inside the home. हमें क्या होता है? पसीना. Sweating. So, cotton clothes absorb sweating. So, we are feeling cool. Yes. हम जब समर सीजन में कॉटन के क्लोथ्स पहनते हैं, सो वी फील कूल. सो इन समर सीजन वी आर वेयरिंग कॉटन क्लोथ्स, स्पेशली अप्रैल, मई एंड जून. द क्लाइमेट इज वेरी हॉट आउटसाइड द होम आल्सो. वी आर फीलिंग वेरी हॉट. सो कॉटन क्लोथ्स हमें पहनते हैं, सो वी आर फीलिंग वेरी कूल. सो वी आर वेयरिंग कॉटन क्लोथ्स. दिस समर सीजन, दिस सीजन इज अ winter season. And in winter season, which type of clothes we are wearing? Woolen clothes. Woolen clothes. Woolen clothes हमें कहाँ से मिलते हैं? Look at this picture. क्या है ये? Sheep. Sheep में से हमें wool मिलता है और wool में से woolen clothes मिलते हैं. Look at this picture. क्या है इसमें? Sweaters, scarf, jackets, even mufflers we are wearing. Why? It keep us warm. ये हमें ये सारे woolen के clothes मिलते हैं, so हमारी body कैसे रहती है? Warm. In winter season आप सब soup पीते हो, why?
अपनी बॉडी को गर्माहट देने के लिए हम क्या पीते हैं, सूप। वैसे ही हम क्लोज भी डिफरेंट पहनते हैं, हम तभी कॉटन क्लोज नहीं पहनते हैं। हम तभी कौन से क्लोज पहनते हैं, वुलन क्लोज, वुलन क्लोज प्रोटेक्टर्स। ओके, बाहर जो वेन होती है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए हम वुलन क्लोज पहनते हैं। व्हेन वी आर गोइंग आउटसाइड, ओके, तब हम शॉल्स भी यूज करते हैं, इवन हम वुलन के सॉक्स पहनते हैं, हाथों में भी हम वुलन के ग्लव्स पहनते हैं, हम कैप यूज करते हैं। सो वुलन क्लोथ्स आर डिफरेंट, सो इन विंटर सीजन वी आर वेयरिंग दिस टाइप ऑफ वुलन क्लोथ्स, और हमें इसमें से मिलता है शीट में से। स्टूडेंट्स, आफ्टर दिस मॉनसून सीजन, रेनी सीजन, द क्लाइमेट इज वेरी नॉट वेरी हॉट एंड नॉट वेरी कूल, बट जब बारिश गिरने होने वाली होती है सो क्लाइमेट इज वेरी हॉट, और जब बारिश गिर जाती है तो क्लाइमेट इज वेरी कूल। सो इन मॉनसून सीजन वी आर यूजिंग रेनकोट्स एंड अम्ब्रेलास, एंड हमारे पैरों में हम क्या पहनते हैं, फीट में, जब से हम गीले ना हो जाए, टू कीप अवर बॉडी ड्राई वी आर यूजिंग अम्ब्रेलास एंड रेनकोट्स, और पैरों में क्या पहनते हैं हम, गम्बूट्स, प्लास्टिक सैंडल्स, सो जिससे हमारे पैर गीले नहीं होते हैं और हमें कोई फंगस इन्फेक्शंस नहीं होता है। सो इन मॉनसून सीजन वी आर यूजिंग रेनकोट्स एंड अम्ब्रेलास टू कीप अवर सेल्फ ड्राई। स्टूडेंट्स, कैन वी रिवाइज, इन समर सीजन वी आर वेयरिंग कॉटन क्लोथ्स, इन विंटर सीजन वी आर वेयरिंग वुलन क्लोथ्स, इन मॉनसून हमारे हमें अपने आप को ड्राई रखने के लिए व्हाट वी आर यूजिंग, रेनकोट्स एंड अम्ब्रेलास, थ्री मेन सीजन, समर, विंटर एंड मॉनसून, इन डिफरेंट थ्री मेन सीजन वी आर वेयरिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लोथ्स। स्टूडेंट्स, आफ्टर दिस देन स्पेशल ओकेजन यू ऑल आर वेयरिंग, जब आप बर्थडे पार्टीज में जाते हो सो यू ऑल आर वेयरिंग न्यू क्लोथ्स, इवन इन द दिवाली यू आर वेयरिंग न्यू क्लोथ्स, सो इन द स्पेशल ओकेजंस यू ऑल आर वेयरिंग न्यू क्लोथ्स। जब भी आपको ये कपड़े फिट नहीं होते हैं, आप धीरे धीरे बड़े होते हैं, सो योर मामा इज गिविंग दिस ओल्ड क्लोथ्स टू द बेगर्स, जिसको उस कपड़े की नीड होती है, सो वी हैव टू हेल्प देम, वी हैव टू गिव आवर क्लोथ्स टू द बेगर्स। इवन हम जो वुलन क्लोथ्स पहनते हैं, सो वो भी हम जैसे जैसे बड़े होते हैं वो भी वुलन क्लोथ्स हमें फिट नहीं होते, सो वी हैव टू हेल्प ईच अदर। ओके, जो बिगर्स होते हैं उनके पास ये कपड़े नहीं होते हैं, ग्रीन्स की नीड होती है, और सर्दी जुकाम से वो क्या हो जाते हैं, बाहर ठंडी हवा चलती है बीमार हो जाते हैं, सो वी हैव टू हेल्प ईच। आफ्टर दैट व्हेनेवर यू आर कमिंग टू द स्कूल यू आर वेयरिंग द यूनिफॉर्म। ओके, सो यूनिफॉर्म इज ऑल्सो, इससे आप पहचान पत्र, जैसे कि आप एमएस स्कूल में पढ़ने आते हो तो यूनिफॉर्म कलर इज डिफरेंट, ब्लू कलर ट्रैक, इवन गर्ल्स के लिए पिंक टी शर्ट, बॉयज के लिए ब्लू टी शर्ट, इवन हाउस वाइज भी आपकी टी शर्ट होती है, सो वेडनेसडे को आप डिफरेंट कलर का टी शर्ट पहनते हैं, हाउस वाइज आपके टी शर्ट्स के कलर्स भी चेंज होते हैं, इवन डॉक्टर्स, नर्सेस, टीचर्स, ओके, हॉस्पिटल्स में आपने देखा है दे आर वेयरिंग, डॉक्टर्स क्या पहनते हैं, व्हाइट कलर का जैकेट अंदर पहनते हैं, ऊपर ओवरकोट करते हैं, इवन सोल्जर्स की यूनिफॉर्म है, पुलिसमैन की यूनिफॉर्म है, सो डिफरेंट डिफरेंट, जैसे ही पुलिसमैन है तो वो डॉक्टर का ड्रेस नहीं पहन सकता है, जिसे आप पहचान पाते हो कि ये स्पेसिफिक पर्सन है, ये सोल्जर है, ये आर्मी पर्सन है, ये डॉक्टर्स है, ये नर्स है, ये टीचर्स है। ओके, सो फॉर द डिफरेंट डिफरेंट, जैसे भी इनकी इनकी जो फील्ड होती है इस फील्ड के हिसाब से वो कपड़े पहनते हैं। इवन आप इसे अपने कपड़े जो रेगुलर यू आर वेयरिंग, सो हाउ टू प्रोटेक्ट, हम इसे कैसे करते हैं साफ, वी हैव टू वॉश द क्लोथ्स रेगुलर। ओके, वी हैव टू आयरन द क्लोथ्स। ओके, जब आप सेंड में खेलने जाते हो सो यू हैव टू चेंज योर क्लोथ्स, इसमें सेंड में जाते हो वहाँ पर मिट्टी लगी हुई रहती है और इसमें बैक्टीरियाज होते हैं, आपको स्किन की डिजीज होती है, सो व्हेनेवर यू आर कमिंग एट होम आफ्टर प्लेइंग
सो आपको अपने कपड़े हैंड वॉश कर आपको नए कपड़े पहनने चाहिए. इवन एट द नाइट टाइम यू आर ऑल्सो चेंजिंग द क्लोज. यस, पूरे दिन आपने जो कपड़े पहने हैं उसमें आप नहीं सोते हैं, आप नाइट ड्रेस पहनकर सोते हो. सो यू हैव टू वेयर क्लीन क्लोज. ओके, एंड यू हैव टू चेंज योर क्लोज, वॉश इट रेगुलरली, एंड यू हैव टू वेयर व्हेनेवर यू आर गोइंग आउट वेयर आयरन क्लोज. ओके, जिसमें से बैक्टीरिया मर जाते हैं. प्रॉपर वॉश करते हैं हम, धूप में सुखाते हैं, जब मॉनसून होता है तब हम उसे थोड़ा आयरन कर हमें पहनाते हैं. क्यों पहनाते हैं? बैक्टीरिया खत्म जाए इसके ऊपर. इसलिए यू हैव टू वॉश रेगुलर, सॉरी यू हैव टू वेयर रेगुलर वॉश क्लोज. ओके, आप सेम डे जो गंदे कपड़े हैं वही नेक्स्ट डे आप नहीं पहन पाते. ओके, यू हैव टू वॉश इट रेगुलरली. Students, now I am reading this chapter from the test book. You will also take out your book and read with me. The page number 2626. We wear clothes to cover our body. To cover our bodies, we are using clothes. To cover our body, we are wearing clothes. Clothes protect us from the heat. Yes, the heat. जैसे कि summer season होती है, heat होती है. So we are wearing cotton clothes and वो हमें heat से बचाते हैं. They also keep us warm when it is cold. Yes, in winter season ठंडी ठंडी हवा चलती है, हमें ठंड लगती है. So we are wearing woolen clothes and woolen clothes keep us warm. We wear different kinds of clothes at different times, right? In summer we are wearing cotton clothes, in winter we are wearing woolen clothes, in monsoon we are using raincoats and umbrellas to keep ourselves dry. Even whenever occasions are there, festivals are there, we are wearing different type of clothes. In different season and different occasion, we are wearing different clothes. When it is hot, we wear clothes made of cotton. Cotton clothes keep us cool. Cotton clothes keep us cool. मैंने अभी आगे आपको वीडियो में बताया है. When it is cold, we wear clothes made of wool. Wool clothes keep us warm. Woolen clothes keep us warm. हमें गर्माहट मिलती है जब हम woolen की clothes पहनते हैं, तो we feel warm. Next page number 27. When it rains, we carry umbrellas. Some of us wear raincoats to keep ourselves dry. In monsoon season, raincoats and umbrellas, gumboots, plastic sandals. For what? To keep ourselves dry. हमें हम बाहर जब जाते हैं तो हम गीले ना हो जाए, इसके लिए हम इस टाइप umbrellas, even sorry, umbrellas and raincoats we are using. So students, इस वीडियो में आज हमने क्या देखा? Chapter number 6, the clothes we wear. हमने क्या सीखा? Day 3 main season, summer, winter, monsoon. Different type of clothes in different season. Summer में cotton, winter में woolen, monsoon raincoats and umbrellas. So if you are having doubts regarding this chapter, so you can ask us in our Zoom online session. Thank you very much for watching this video. Have a nice day.